कायदे मुकर्रना व रुकन असम्बली चंद्रयानगुट्टा अकबरुद्दीन ओवैसी ने सैलाब जैसी सूरत हाल से मुतासरा इलाकों का रात देर गए दौरा किया और मुकामी अवाम से मुलाकात की। इस दौरान उनके हमरा कारपोरेटर्स, महकमे ज़ात के आला ओहदेदार व दीगर मौजूद थे। ताहम कायदे मुकर्रना ने मुकामी मसाइल का शिकार अवाम से मुलाकात की। अवाम ने शिकायत की कि नाले पर दीवार न होने की वजह बारिश का पानी बस्ती में दाखिल होता है। शदीद बारिश के दौरान नाले में पानी सतह से इजाफा हो जाता है, जिस पर उन्होंने मसाइल की समाअत की और दीवार की तामीर और नाले के कलवट तक तरक्याती कामों के सिलसिले में तयक़ुद दिया। मुकामी तौर पर हायल दुश्वारियों को फौरी दूर करने का कारपोरेटर सलीम बेग को तलकीन की। इस सिलसिले में चैनल पर वर्क ड्रेन का एस्टीमेट तैयार करने की हिदायत दी ताकि तरक्याती काम की जल्द अज जल्द मंजूरी करवाई जाए। इसके अलावा बाउंड्री वाल्स के एस्टीमेट भी तैयार करने की हिदायत दी। कायदे मुकर्रना ने गलियों में मौजूद कचरे कीचड़ की फौरी सफाई निकासी पर जोर दिया ताकि वबाई अमराज के खतरे से महफूज रहा जा सके। कायदे मुकर्रना ने अपनी रास्त निगरानी में मलबे व दीगर को साफ करवाया और उसका मुशाहिदा किया, जिससे सड़कों पर राहगीरों को तकालीफ से महफूज रखा जा सके। गलियों में जमा पानी की फौरी निकासी के बंदोबस्त करवाए। कायदे मुकर्रना ने गलियों, सड़कों वगैरह का जायजा लिया और रुकावटों को दूर करने की मुताल्लिका महकमे ज़ात को हिदायत दी। इस मौके पर कारपोरेटर्स, मुख्तलिफ महकमे ज़ात के आला ओहदेदार, सुदूर इब्तदाई मोतमदीन के अलावा अवाम की कसीर तादाद मौजूद थी। दिवाली में तकरीबन यहाँ से भी फ्लो ज़्यादा है। यहाँ तक है, ये चेक तक है, नहीं लाला भाई, ये घर की भी दीवार है, कभी भी घर गिर जाता। अपनी जो है तो जो बड़ी रिटर्निंग वाला अपन जो बनाई वो कोने तक है। इनका घर जो तो 12-13 फीट जा रहा, उसका चेक देना है, इधर के 3 चेक देना है, तो वो जाके कलवट तक ये पूरी कंप्लीट होती। ये भी इनके विचार है ना, पूरे लगा देना, कोई गली नहीं दस्ते कर रहे तो ये हालत है। अब अपन यहाँ तक यहाँ तक आ भी नहीं सकते, दोनों भी चेक का करा दो, एक वो गली में दिला दो, आप एक के थोड़ा मैं बात कर रही चेक दे दिए तो एक नहीं 4 प्रॉपर्टी है नहीं और दीवार बन आप जो सब पहली सेलिब्रेट साहब को बोला आपने जो चैनल बनाया ना उसका बॉक्स ट्रेन का ले लिया, मैंने डाल एस्टीमेट ले लिया, आप दे दीजिए, मंजूर हो जाए। अच्छा बाबू ये ले लिया, ले लिया, मैं ये ले लिया, ये भी ले लिया। ये पूरा रात में तो पूरा सराउंडिंग पूरा करा लेना, एक गाड़ी भी वापस नहीं जाना, 2-3 फीट तो करा होना ना, पूरा कहीं अब आदमी निकलना कहीं करना नहीं रहना, तो तुम्हारी जिम्मेदारी।